मिट्ठू बेटे। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे और मैं भी बहुत अच्छे से हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरा क्लिनिक काफ़ी दिन से बंद था, तो मैंने सोचा आप लोगों को बता दूँ, अब क्लिनिक ओपन हो चुका है और मैं टाइम से सबको दवाई दे रहा हूँ। मेरा नाम तो याद ही होगा आपको, मैं हूँ डॉक्टर हैप्पी। खुश रहिए और स्वस्थ रहिए। मेरा यही मिशन है कि भारत को एकदम स्वस्थ बनाना है, सभी बच्चों को बढ़िया बनाना है। तो मुझे याद रखिएगा, मैं हूँ आपका डॉक्टर हैप्पी। कांटेक्ट कर सकते हैं आप, कमेंट में अपनी तकलीफ बता सकते हैं और अगर मेरी कोई भी बात पसंद आई हो तो लाइक कर सकते हैं और बहुत पसंद आई हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाय बाय दोस्तों।